निम्बा हेड़ा के मल्ला फीडर पर मरम्मत के दौरान बिजली विभाग का ठेका कर्मी करंट लगने से झुलस गया, जिसे तुरंत हॉस्पिटल ले जाया गया। बताया गया कि कंज्यूमर कंप्लेंट मिलने पर ठेका कर्मियों की टीम फीडर मरम्मत करने पहुंची थी। टीम ने शटडाउन लेकर पोल पर कार्य प्रारंभ किया। इसी दौरान तारों में अचानक करंट प्रभावित हो गया, जिससे 28 साल का मुकेश गमेती झुलस गया। उसका चेहरा, सीना और दोनों हाथ बुरी तरह से झुलस गए। डॉक्टरों ने बताया कि करीब वह 35% झुलस गया है, जिसे बाद में उदयपुर रेफर कर दिया गया है। विद्युत विभाग के ठेकेदार जीवन आंजना ने बताया कि मुकेश गमेती उसके साथ ही ठेके पर काम करता है और काम करते हुए वह घायल हो गया।